अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आप देख रहे हैं ट्रैक्टर सेल प्राइस पाक यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आपके सामने आज 1984 मॉडल फिएट 480 ओल्ड मॉडल ट्रैक्टर्स का रिव्यू कीजिए, साथ मुकम्मल तफसील। छोटी सी रिक्वेस्ट, जो लोग चैनल पर अभी तक नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कर दें। तो आप देख सकते हैं ओवरऑल ट्रैक्टर की कंडीशन बिल्कुल जेन्युइन है। टू पांडा इसका बिल्कुल ओके है, जेन्युइन है, कहीं से कोई टूटा हुआ नहीं है। और इसकी जो लोकेशन है वो है अटक, वहाँ भी ये ट्रैक्टर मौजूद है अटक लोकेशन पे। किसी भाई को पसंद आ जाए, मालिकान का नंबर डिस्क्रिप्शन टाइटल में दे दिया जाएगा, रब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। ये आप गियर बक्सा देख सकते हैं इसका, और पेटी भी देख सकते हैं, बिल्कुल जेन्युइन हालत में है, कहीं पे कोई टचिंग पे रीपेंट नहीं है। शो बॉडी गार्ड देख सकते हैं, बैक साइड से लिंक टू पांडा इसका बिल्कुल ओके है, साफ़ है। तो आप देख रहे हैं ओवरऑल ट्रैक्टर की कंडीशन बिल्कुल ओके है। और डॉक्यूमेंट्स की बात की जाए तो इसकी कापी बनी हुई है। बाकी रिमो की कंडीशन भी देख सकते हैं, टायर इसके कमज़ोर हैं पिछले, और कट वगैरह इसमें नहीं है। इसी तरह का किसी भी भाई ने ट्रैक्टर के हवाले से यूट्यूब पर वीडियो लगवाना हो, व्हाट्सएप नंबर लिख लीजिए 0315 17 19 22 20। वीडियो भेजें, साथ मुकम्मल डिटेल भेजें, और इसी तरह का यूट्यूब चैनल पर आसानी के साथ ऐड लगवाएं। तो आप देख सकते हैं ट्रैक्टर कंडीशन, बैटरी सेल्फ स्टार्ट करा रही है, नंबर शंबर लगा हुआ है। और डिमांड जो मालिकान के मौके पे बता रहे हैं वह 9,35,000। रब्ता करके मुकम्मल डील कर सकते हैं। रिव्यू करते जाइए। अगली वीडियो में हाजिर होते हैं। दुआ में याद रखिए। अल्लाह।